सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हो विशाल के एक्सपेरिमेंट। सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, तो ये हमने बॉल लिया है, ये टेनिस बॉल है और ये बड़ा वाला सूतली है। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर फिक्स करेंगे और जलाकर देखेंगे। तो देखते रहिए वीडियो। I don't wanna waste what's left, and on we'll go through the wastelands. सो गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं आप, हमने इसे फिक्स कर दिया है। अब जला कर देखते हैं क्या होता है। तो बने रहिए इस वीडियो में, और अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। तो देखते रहिए वीडियो। सो गाइस, हमने कैमरा फिक्स कर दिया है, अब आपको जलाकर दिखाते हैं। तो देखते रहिए वीडियो। सो गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं आप, बॉल को काला हो चुका है बॉल। यहाँ पर देख सकते हैं आप, पूरा काला नहीं हुआ, एक साइड से काला हुआ है। सो गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं आप, रबर अभी भी सलामत है, यहाँ पर देख सकते हैं। और आपने बॉल का तो हाल देख ही लिया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और आगे भी ऐसी धमाकेदार वीडियो आने वाली है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और इस वीडियो पर लाइक्स का टारगेट रखते हैं 30, तो प्लीज़ कर देना। आज के लिए बाय।